हेलो फ्रेंड्स, अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही तो आपने इसका इग्निशन ऑन करके छोड़ना है। फ्रेंड्स, आपने ये फ्यूज बॉक्स खोलना है इस तरह करके और इस तरह रखना है आपने। ये देखिए, ये रिले के ऑप्शन दे रखे हैं इसके अंदर। ये जो रिले है एसटी की, ये आपने निकालनी है यहाँ से। फ्रेंड्स, ये रिले निकाल ली हमने। ये जो ये दो ऑप्शन देख रहे हो आप, ये पिन, ये वाली जो पिन है, ये दो, इनमें एक छोटा सा तार लेना है, इस टाइप का तार, और इस तरह टच कर देना है इनके अंदर। ये देखिए गाड़ी स्टार्ट होगी। फ्रेंड्स, ऐसे ही अगर आपकी गाड़ी में पेट्रोल नहीं आ रहा, पेट्रोल चेक करना है या पेट्रोल निकालना है, तो ये देखिए इसका डायग्राम। ये फ्यूल पंप की रिले है, ये वाली रिले। इसको निकालने के बाद हम इसको भी ऐसे ही डायरेक्ट कर देंगे। दिखाता हूँ आपको मैं, एक सेकंड। देखिए फ्रेंड्स, ये फ्यूल पंप की रिले है, तो इसको हम निकाल के सब निकालेंगे और इस तरह का टुकड़ा देंगे। इसमें भी ऐसे ही करेंगे जैसे इसमें हमने करा है, इस तरह करके। ये देखिए दो पिन में हमने इस तरह लगा दिया और वो तेल निकल रहा है। देखो,